kids. How are you all? I hope you all are good, fit and fine at home. In previous live lecture, we have done some brief introduction about this chapter, measurement. Very first, we have learned about some basic topics of near and far, thick and thin, longer, shorter, taller and shorter. And then we have learned about non-uniform units. What is non-uniform units? पहले के ज़माने में मेजरमेंट के लिए कुछ भी नहीं था, तो वो लोग अपने बॉडी पार्ट्स को यूज़ करते थे. बार्टर सिस्टम थी जब मनी नहीं था, तब जब क्लॉक नहीं थी तब वो लोग सन रेज से पता करते थे कि अभी ये सुबह हुई, शाम हुई, रात हुई. सेम वे मेजरमेंट में वो लोग नॉन यूनिफॉर्म यूनिट्स लेते थे. कोई भी मटेरियल थिंग्स यूज करते थे, स्टिक यूज करते थे, अपने हैंड्स यूज करते थे, अपने लेग्स यूज करते थे मेजर करने के लिए. हम इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ आज हम बेसिक थिंग्स ही करने वाले हैं. ओके, सो टेक आउट योर वर्कशीट चैप्टर नंबर 2 वाली. In that, we will do question number C. So, bachcho, on page number 2, question number C. Let's start. Write L4 longer and S4 shorter. There are two snakes given. In that, we have to write the L4 longer and S4 shorter. Okay, the first one snake is longer. So, we will write here L. And this snake is shorter, so we will write here S. This is so easy and you will understand it very well. Okay. Now, second one, that is B. There is pencil given over there. There are two pencils, longer and shorter. We have to tell which one is shorter and which one is longer. The first wali pencil, kaun si hai, longer hai ki shorter hai? Yes, it is shorter. Then we will write here S and here L. Now, next question, same page number 2, question number D, उसी के नीचे, snake वाले के नीचे हम करने वाले हैं. Circle the picture which is the thickest. यहाँ पे कुछ pictures दिए गए हैं, उसमें जो thick, मतलब जो एकदम heavy है, thick है, जिसमें thickness ज्यादा है, वो हमें circle करना है. तो here there are some gold bars पड़े हैं first picture में, फर्स्ट बॉक्स में. तो उसमें से बताना है कि विच वन इज द थिकेस्ट. थिकेस्ट यानी बहुत सारे दिए गए होते, उसमें से बताना कि विच इज थिकेस्ट. थीन मतलब पतला एंड थिक मतलब थोड़ा थिकनेस वाला, जिसमें ज्यादा मास होता है. मास यानी वजन होता है. ओके, सो दिस वन इज थिकेस्ट अमोंग दिस थ्री. तो वी विल सर्कल. Now second one, first cup, second cup and third cup. Which one is the thick wala? Yes, this. Circle the middle one. Then there are some bowls given. First, second and third. So which one is the thickest one? This. So we will circle this one. Now fourth one, jar. First, second and third. So this one is thickest among all. Okay. Now, turn your page. Page number 3. Now, bachcho, page number 3 pe question number E. Put taller objects, tick on taller object and cross on shorter objects. Matlab, jo tall hota hai, us pe hume tick karna hai. Jo short hai, us pe hume cross karna hai. Okay. Maine aapko live lecture mein samjhaya tha long and tall. लॉन्ग मतलब जो लेंथ में होता है, जैसे कि ये पेंसिल दिख रहे हो आप, तो ये लॉन्ग है, इसकी लेंथ देखी जाती है. अब टॉल मतलब ये कितनी ऊंची है लंबाई में, उसकी हाइट देखी जाती है. तो ये बिल्डिंग है तो उसकी हाइट देखी जाती है. ओके, सो इन दोनों बिल्डिंग में, फ्लैट्स में, जो टॉलर है उस पर हमें टिक करना है, जो शॉर्ट है उस पर हमें क्रॉस करना है. तो हम यहाँ पे टिक करेंगे, ये स्मॉल है, शॉर्टर है, तो उस पर यहाँ पे हम करेंगे क्रॉस. Now next wala, there are two, this is Red Fort and this is Taj Mahal. Okay, so which one is the taller? This one.
and cross on Taj Mahal. Now, question number F. Now, question number F. Cross out cross on shorter objects. मतलब जो small है उस पर हमें cross की sign करनी है, बाकी हमें कुछ भी करना नहीं है. Okay? There is tree given and one plant which is growing. मतलब अभी grow हुआ है. तो इन दोनों में से shorter क्या हुआ? Tree के plant. Yes, plant. तो हम करेंगे cross. और ये ऐसे कि वैसे ही हम रखेंगे. Okay? Now, this is a big pencil and this is small pen. तो shorter पे हमें cross करना है, तो हम यहाँ पे ही cross करेंगे. Okay? This is so easy chapter. पहले मैं basic इसीलिए आपको सिखा रही हूँ ताकि आपको आगे length, weight and capacity आपको समझ में आए. Okay? Length, weight and capacity मैं आपको live lecture में ही समझाऊंगी, video में नहीं समझाऊंगी, इसलिए video में मैं basic ले रही हूँ ताकि आपका ये concept clear हो. Okay? मेजरमेंट बहुत ही इजी चैप्टर है, बट उसमें जो तीन टॉपिक है वो आपको मेनली याद रखने हैं, दैट इज लेंथ, वेट एंड कैपेसिटी. ओके, मैंने लाइव लेक्चर में लास्ट में थोड़ा सा समझाया था अबाउट लेंथ, वेट एंड कैपेसिटी. मोर आई विल मेक यू अंडरस्टैंड इन द नेक्स्ट लाइव लेक्चर. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर जी. क्रॉस आउट ऑन द टॉलर ऑब्जेक्ट. देयर आर टू एनिमल्स गिवन ओवर हियर. फर्स्ट वन इज जिराफ and second one is mouse. So we will cross on taller object. Okay, so in the name is a taller hai giraffe. So cross over here and turn your page, page number 4. So students, on page number 4 we have to cross out this shorter object, right? This is a small boy and this is a big girl. Okay, so in the name is a shorter kya hua, this boy. So we'll cross out here. ओके, ये बॉक्स को हम एज इट इज रखेंगे, उसमें कुछ भी करना नहीं है. नाउ नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर एच. मैच द फॉलोइंग हैवी एंड लाइट. सो द कॉन्सेप्ट ऑफ हैवी एंड लाइट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन फर्स्ट टर्म एंड सीनियर केजी ऑल्सो, राइट? सो हैवी का मतलब होता है जो एकदम भारी होता है, जिसमें बहुत सारा वजन होता है. लाइट मीन्स देयर इज नो वेट इन इट. उसमें कुछ भी वजन नहीं होता है, हम इजिली उसको उठा सकते हैं. नाउ द फर्स्ट वन इज लीफ. द लीफ मतलब पान, पत्ता. तो वो क्या होता है? हैवी के लाइट. यस, इट इज लाइट. सो विल यू हैव टू डू द मैच द फॉलोइंग इन दिस. लाइट से मैचिंग करना है. ये है लॉग, इसको हम लॉग बोलते हैं. लॉग यानी लकड़े का पीस, यानी ट्री का ये जो ट्रंक होता है वो है, वो एकदम भारी होता है. दैट इज हैवी. मैच विद द हैवी. ओके, now students, next question, question number I. color the animal that weighs more in each box. मतलब you have to color जो animal एकदम weight में ज्यादा हो उसको आप में उसको आपको coloring करना है, right? तो अभी मैं सिर्फ और सिर्फ आपको tick करवा रही हूँ, बाद में आप coloring कर सकते हो. okay? so there are first box sheep and cow. तो which one is more heavy? जो weight में ज्यादा कौन सा है? yes, cow. आप छोटा सा यहाँ पे टिक कर दो, बाद में यू कैन कलर ऑन इट, राइट? नाउ नेक्स्ट वन इज गॉट एंड स्क्विरल. तो इन दोनों में से सबसे वेट में ज्यादा क्या हो सकता है? यस, गॉट. तो टिक ऑन दिस. ओके, नेक्स्ट वन इज टाइगर एंड मंकी. तो विच वन इज मोर इन वेट? यस, इट इज टाइगर. नेक्स्ट वन इज वन बर्ड एंड दिस इज हॉर्स. Which one is more in weight? Yes, it is horse. So color in this. Now, this is dog and elephant. This is more in weight. So tick on this. Giraffe and pig. So which is in more in weight? Yes, it is giraffe. Now turn your page. Page number 5. Now in this question number J, color the lighter one. मतलब जो लाइट में वजन में कम हो उस पर आपको कलरिंग करना है. वहां पे हमने लास्ट क्वेश्चन में हैवी पे कलरिंग किया था, इसमें लाइट में कलरिंग करना है. ओके, देयर आर टू एनिमल्स. वन एनिमल एंड वन बर्ड इज गिवन. तो इनमें से सबसे कम वजन वाला क्या होता है? दिस हैन. तो यहाँ पे मैं टिक कर देती हूँ, बाद में आप कलर कर सकते हो. ओके, हॉर्स एंड एलिफेंट.
हॉर्स और एलिफेंट में कंपैरिजन में कम वजन वाला क्या होता है? हॉर्स. तो टिक ऑन दिस. ओके, नाउ दिस इज स्मॉल पैरो एंड दिस इज बिग पिकॉक. तो इन दोनों में कम वजन वाला होता है स्पैरो. एंड दिस इज ट्री एंड दिस इज फ्लावर वेस. इन दोनों में कम वजन वाला होता है फ्लावर वेस. ओके, यू कैन कलर आफ्टरवर्ड्स. ओके, नाउ नेक्स्ट वन के. टेक द लाइटेस्ट एंड क्रॉस द हैवीएस्ट. मतलब जो लाइट है, जो कम वजन वाला है, उस पर हमें टिक करना है. एंड जो ज्यादा वजन वाला है, उस पर हमें क्रॉस करना है. ओके, सो वेरी फर्स्ट ए वन, शार्पनर, बुक एंड कैलकुलेटर. तो सबसे कम वजन वाला पहले क्या है? यस, शार्पनर. तो यहाँ पे हमें टिक कर देना है. नाउ सबसे हैवीएस्ट क्या है? तो बुक. तो बुक पे हम क्या करेंगे? क्रॉस. ओके, और इसको एज इट इज रखना है, कुछ भी करना नहीं है. नेक्स्ट वन इज स्पैरो, पिकॉक एंड बटरफ्लाई. वेरी फर्स्ट हम लाइटेस्ट करेंगे. लाइटेस्ट यानी कम वजन वाला. लाइटेस्ट में टिक करना है. तो सबसे लाइट वजन वाला क्या हुआ? बटरफ्लाई. देन वी विल टिक ऑन बटरफ्लाई. एंड सबसे हैवीएस्ट, यस इट इज पिकॉक. तो वी विल क्रॉस ऑन इट. ओके, नाउ सी पॉट, देन फ्लावर्स एंड लीफ. लाइटेस्ट, सबसे लाइटेस्ट क्या हुआ? लीफ. तो वी विल टिक ऑन दिस. एंड सबसे हैवीएस्ट क्या हुआ? पॉट. तो वी विल क्रॉस ऑन इट. नाउ डी, ट्रक, कार, साइकिल, बाइसिकल. ओके, नाउ इनमें से लाइटेस्ट क्या हुआ? यस इट इज साइकिल. सो टिक ऑन दिस. एंड ट्रक, ट्रक सबसे हैवीएस्ट है. सो क्रॉस ऑन हैवीएस्ट ऑब्जेक्ट. नाउ क्वेश्चन नंबर एल. मैंने पहले ही बताया था किसमें पहले के जमाने में कुछ यूज करते थे मेजरिंग करने के लिए. नॉन मटीरियलिस्टिक थिंग्स, वैसी चीजें करते थे. सेम हम आपको यहाँ पे करवाएंगे. सो लेट्स रीड, काउंट द ब्लॉक्स एंड राइट इन द ब्लैंक्स. यहाँ पे नीचे ब्लॉक्स दिए गए, ऊपर पेंसिल को मेजर कर रहे हैं. तो हमें करना क्या है, उसको पेंसिल जितनी लंबी है ना, उससे हमें काउंट करना है. जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. तो वी विल राइट हियर 8 ब्लॉक्स लॉन्ग. ये पेंसिल 8 ब्लॉक्स लॉन्ग है. ऐसा नहीं कि सारे ब्लॉक्स हमें काउंट करके इधर लिख रहे हैं. जितनी लंबी पेंसिल है, उतने ही ब्लॉक्स हमें काउंट करने हैं और ऊपर ब्लैंक में लिखने हैं. ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज, देयर इज सेकंड पेंसिल ऑल्सो. 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6. तो यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो आप यहाँ पे लिख देना 6 ब्लॉक्स लॉन्ग. बाय मिस्टेक प्रिंटिंग में से निकल गया होगा, आप लिख लेना 6 ब्लॉक्स लॉन्ग. ऊपर से भी देख सकते लिख सकते हो. नाउ बच्चों टर्न योर पेज. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर एम. फाइंड आउट द लेंथ ऑफ द फॉलोइंग ऑब्जेक्ट. सेम वे वहां पे हमने ब्लॉक्स किए थे, यहाँ पे अलग अलग चीजें हैं. यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स रखे, यहाँ पे मैच स्टिक, यहाँ पे हैमर, स्पैन और यहाँ पे क्रेयॉन्स रखे हुए. ओके, तो यहाँ पे टॉय ट्रक मतलब खेलने का ट्रक रखा हुआ है, वो कितने लॉन्ग है वो हमें बताना है. ठीक है, तो काउंट करो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. तो टॉय ट्रक कितना लॉन्ग है? 15 ब्लॉक्स लॉन्ग है. राइट, नाउ नेक्स्ट वन पर्स. द पर्स इज डैश मैच स्टिक लॉन्ग. 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो 6 मैच स्टिक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 6. ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज, ये हैमर है जो टूल्स में यूज होता है, घर बनाने में या फिर वो दीवारों पे खिली खोदने में काम आता है. ओके, तो वो कितना लॉन्ग है वो हमें बताना है. द हैमर इज डैश फुट लॉन्ग, डैश फुट स्पैन लॉन्ग. ओके, तो फुट स्पैन कितने लॉन्ग है? 1, 2, 3 एंड 4. तो वी विल राइट योर 4. लास्ट वन इज रैकेट इज डैश क्रेयॉन्स लॉन्ग. कितने क्रेयॉन्स है रैकेट में? 1, 2 एंड 3. सो वी विल राइट योर 3.
ओके. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एन. इन दिस स्टूडेंट्स ऑब्जर्व द पिक्चर एंड फिल इन द ब्लैंक. सेम वे यहाँ पे करना है. वहां पे कुछ की, पेंसिल, फॉक एंड स्पून दिए गए. ऊपर बेल्स को हमें काउंट करना है. ओके. नीचे ब्लैंक्स दिए गए, उसमें हमें मेंशन भी करना है. द वेरी फर्स्ट वन इज द की इज डैश बेल्स लॉन्ग. तो पहले की है, की में कितनी बेल्स है इतना यहाँ पे मेजर करना है. 1, 2, 3 and 4. सो वी विल राइट हियर 4. बी द फॉक इज डैश बेल्स लॉन्ग. फॉक, तो ये रहा फॉक्स. कहाँ से शुरू हो रहा है? यहां से. और खत्म कहाँ हो रहा है? यहां से. तो हमें पहले से स्टार्ट नहीं करना है, ना ही एंड तक जाना है. जहां से शुरू हो रहा है वहां तक ही हमें करना है. ओके. स्टार्ट फ्रॉम ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. देर आर 8 बेल्स लॉन्ग. ओके. नाउ पेंसिल. पेंसिल इज डैश बेल्स लॉन्ग. पेंसिल यहां से शुरू हो रही है, लास्ट तक जा रही है. ओके. सो काउंट ऑल. 1 एक्सेप्ट दिस. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. वो 15 बेल्स लॉन्ग है पेंसिल. राइट योर 15. ओके. नाउ द स्पून इज डैश बेल्स लॉन्ग. अब स्पून को देखना है. 1 स्पून स्टार्ट्स हियर एंड्स हियर. तो इतना ही हमें मेजरमेंट में बेल्स लेना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. स्पून 10 बेल्स लॉन्ग है. ओके. आज के बेसिक थिंग्स में बस बच्चों इतना ही हमें करना है. ओके. इट इज वेरी इजी. सो डू इन वर्कशीट ओनली. ओके. बाय बाय एवरीवन.